आप ये देख के सोच रहे होंगे कि मैं आज आलू टमाटर बनाने वाली हूँ, लेकिन नहीं, मैं आज आलू टमाटर और साथ में बीन्स की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, बीन्स काफ़ी लोगों को पसंद होता है और काफ़ी लोगों को नहीं। ऐसे ही मेरे घर में भी लोग हैं जो आलू बीन्स पसंद करते हैं और कुछ है जो नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी घर में आई थी तो बननी तो थी, अब इसे फेंक तो सकते नहीं है। इसलिए आज मैंने सोचा क्यों ना आलू बीन्स और साथ में टमाटर मिक्स करके इसे बना लिया जाए। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से अपनी इस आलू बीन्स की सब्ज़ी को बनाया, जो वाक़ई में काफ़ी टेस्टी लगी थी मुझे और साथ में बाकी घर वालों को भी।